क्यों ये जानवर सभी जानवरों को ज़ॉम्बी बना रहा है, या फिर एक ऐसा जानवर जो कि जिंदगी में कभी नहीं सोता? क्या रियली अभी भी डायनासोर जिंदा है? वेलकम टू फैक्ट्स अबाउट एनिमल पार्ट 30। उससे पहले अगर आप शिवजी के सच्चे वाले भक्त हैं तो इन चैनल को सब्सक्राइब करो, और शिवजी मान जाएगा कि आप उनके सच्चे वाले भक्त नहीं। डॉल्फिन लिटरली इतनी वियर्ड एनिमल है जो कि एक आंख खोल के और दूसरी आंख बंद करके सोती है। ऑक्टोपस एक ऐसा जानवर है जिसे कि 4 दिल होती है, मतलब एक दिल टूटा तो दूसरा यूज करने का। कुछ भी यार, नेचर हमारा मजाक बना रहा है यार। दिल के बारे में और एक फैक्ट, समुद्री खेकड़े का दिल उसके सिर में होता है। चींटियां कभी सोती नहीं, चाहे कितनी भी बड़ी बाढ़ आ जाए। आप उसे सोने की गोली दे देंगे तभी वो सोएगी। ये ज़ॉम्बी फंगस सभी जानवरों को ज़ॉम्बी बना। चींटियां जब उस फंगस के पास गुजरती तो उस फंगस के स्मेल से चींटियां हिप्नोटाइज हो जाती है और ज़ॉम्बी बन जाती है। टेंशन मत लो, आपको नहीं ज़ॉम्बी बनाएंगे। मेरी ड्यूटी तो हो गई, आप आपकी ड्यूटी निभाओ और चैनल को सब्सक्राइब करो।